सो हेलो गाइस, जैसे कि आप सभी देख सकते हो कि मेरे पास है हीरो की 2020 Bs6 सुपर स्प्लेंडर। सो आज मैं इसकी टेस्ट राइड तो नहीं कर सकता, बट एक नॉर्मली जो मैं इसका टॉप स्पीड है वो चेक करने जा रहा हूँ। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सो बात करूँ गाड़ी के पिकअप की, पिकअप भी ठीक है थोड़ा बहुत। तो एक्चुअली Bs3 जितना तो नहीं, 4 जितना तो नहीं बोलूँगा मैं। तो रविंग भी देख सकते हो आप बाइक की, साउंड भी देख सकते हो। तो ब्रेक वाइज भी बाइक काफ़ी अच्छी है। So here it is touch 90 and actually brakes are very good. So नॉर्मल हॉर्न है इसमें भी। बाइक बिल्कुल भी मॉडिफाइड नहीं की गई या कुछ भी आफ्टर मार्केटिंग नहीं डलवाया गया बाइक में। टॉप स्पीड चेक करते हैं एक बार इससे। टॉप स्पीड आप सब ने देख ली होगी कि टॉप स्पीड कितनी टच की है बाइक ने। तो और मैं सभी को बता देना चाहता हूँ कि ये 2020 Bs6 है, हीरो की सुपर स्प्लेंडर Bs6 है, ना कि Bs4 है। तो टॉप स्पीड आप सभी देख सकते हो इसकी 100 तक की अभी पहुँची है। और बाइक की अभी एक सर्विस भी नहीं हुई है। तो देख सकते हो बाइक की चौक वगैरह फिर से इधर ही है। और नॉर्मली वैसे ही फंक्शन है, कोई डिजिटल मीटर नहीं है, एनालॉग मीटर ही है वैसे Bs4 की तरह ही। तो अगेन टॉप स्पीड चेक करते हैं। तो जो गाड़ी में एक चीज़ है, बस जो रिफाइनमेंट है ना वो थोड़ा ज़्यादा हो गई है बाइक में इस बार पहले से। जो Bs4 मॉडल था उसमें इतनी रिफाइनमेंट नहीं थी। तो इस गाड़ी में जो आप सुनाई दे रही होगी, आपको साउंड भी सुनाई दे रही होगी कि रिफाइनमेंट थोड़ी ज़्यादा हो गई है गाड़ी में। और काफ़ी स्मूथ है चलाने में। जैसे मैं रन कर रहा हूँ बाइक को, देख सकते हो आप सभी कैसे बाइक इतना ही था आज के ब्लॉग में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ज़्यादा से ज़्यादा।